सब लोग कैसे और मोबाइल अनबॉक्सिंग यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। मैं दिखाने वाला नथिंग है 2A प्लस है। ये व्हाइट कलर में जोरदार 8256 आता है। 8 + 8 16 256 हो जाएगा। ये 30,000 का करीबन का ये फोन आता है। न्यू बहुत एकदम यहाँ पर टाइप सी चार्जर आपने देखना स्पीकर का, और पीछे का पैनल देखो कितना बड़ा जोरदार है। नथिंग 2A प्लस उसमें 12256 भी आता है, 8128 भी आता है, 8256 भी आता है। ये 8256 है। नथिंग का सबसे ऊंचा और पीछे का एकदम पूरा ट्रांसपेरेंट है। ये ग्रे कलर में आता है, व्हाइट ग्रे में जिसको बोलते हैं। व्हाइट भी और ग्रे में शाइनिंग में लुक से डिजाइन से बहुत बड़ा जोरदार खूबसूरत फोन है। किसी को चाहिए तो बताना मेरे पास। अदरवाइज ऐसे बहुत सारे डिवाइस आते हैं, नए पुराने भी, और बहुत अच्छे भाव में।